अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, आज मैं एक नई गाड़ी के साथ इस वीडियो में हाज़िर हूँ जी। ये हमने तैयार किया वेस्पा। ये वेस्पा है 125 1986 मॉडल है। ठीक है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा वेस्पा है। 125 है ये, यानी कि 125 सीसी है। ज़्यादा वेस्पे जोन से 150 सीसी होते हैं। ठीक है, ये 125 सीसी है। ये प्योर यानी इटली का है, लेकिन इंपोर्ट जोन सा इंग्लैंड से हुआ है। बहुत ही प्यारा वेस्पा है। ये देखें इमरान, ये इसकी गोल लाइट है। बहुत ही माशाल्लाह ये गोल लाइट जोन से बड़ी पसंद की जाती है आजकल जोन से ना, बहुत ही प्यारी लगती है ये इसका फ्रंट व्यू है। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारा, यानी कि तैयार हुआ है ये वेस्पा। ये फ्रंट शॉक है। ये वेस्पा स्प्रिंट है, बड़े टायरों वाला जोन सा होता है वेस्पा स्प्रिंट। ये देखें, ये इसका फ्रंट ड्रम है। और ये जोन सा रिम आगे लगा हुआ है, ये लाई रिम है। लाई रिम लगा हुआ है आगे, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा, यानी कि लग रहा है ये भी रिम भी। देखें इधर ये इसका स्टैंड है बड़ा। ये लंबी सीट लगी हुई है, इसकी जेन्युइन सीट है। ये बहुत ही माशाल्लाह प्यारी सीट है, जेन्युइन सीट है इसकी। ये देखें, ये टैंकी है इसकी, फ्यूल टैंकी। ठीक है, ये सीट देखें, सीट का व्यू देखें। सीट माशाल्लाह बहुत प्यारी है। ये बैक ऊंची लगी हुई है, बैकलाइट है। इसका बैकलाइट का कवर भी अभी तक जेन्युइन है। ठीक है, ये वेस्पा साइज स्टेपनी, इसकी स्टेपनी है ये साइड पर स्टेपनी है ये। ये देखिए माशाल्लाह सारा कलर हुआ है, बहुत प्यारा कलर हुआ है। ये साइज स्टेपनी है। साइज स्टेपनी इसलिए लगाई जाती है, अगर बाज़ दफ़ा रास्ते में आपकी गाड़ी पंचर हो जाए, पिछला या अगला टायर, तो फिर आप बआसानी इसे यानी कि चेंज कर सकते हैं। इसे उतार के वहाँ पे लगा सकते हैं, इसलिए ये यूज़ की जाती है। ये इसके फर्श के गोले लगे हुए हैं, देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारा, यानी कि लग रहा है। ये ऊपर मैट पड़ा हुआ है। ये इसकी फ्रंट डिक्की है। ये देखिए इसमें बैटरी पड़ी हुई है। इसकी बैटरी के साथ बैकलाइट और जोन से ना अगली हेडलाइट चलती है। और ये इसका स्विच है, ये लाइट वाला ऑन ऑफ वाला, ये हॉर्न है। और ये इसका मीटर है। और ये पी है हैंडल वाली, ये क्लच है। और ये गियर का सिस्टम है माशाल्लाह बहुत प्यारा, यानी कि सारा वेस्पा ही है। ये देखिए इसकी ये ब्रेक है, फ्रंट इसकी ब्रेक भी है। ये रेस है। और इसका आपको साउंड भी इंशाल्लाह चेक कराते हैं। अभी चेक कराता हूँ, पहले आपको इसका इंजन दिखाता हूँ। ये देखें, ये इसका इंजन है, इंजन का सिस्टम है इसका। और जोन सा साइड पर स्टेपनी आती है जिस वेस्पे की, उसका जोन सा चेसी नंबर है ना, वो इस जगह पर होता है। ये देखें, आप देख सकते हैं ये पट्टी ब्लैक रंग की लगी हुई है, ये इसका चेसी नंबर है। ठीक है, और अब आपको इसका साउंड भी चेक कराते हैं। ये देखिए माशाल्लाह, ये इसका पक्का घूम रहा है। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही प्यारा इसका साउंड है माशाल्लाह। ये देखें, देखिए इसके भी इंजन नंबर ये है, इंजन नंबर है। ये देखें माशाल्लाह साइड स्टेपनी लगी हुई है, बहुत प्यारा लगता है साइड स्टेपनी वाला जो सा वेस्पा होता है ना। देखिए
साउंड आप चेक करें, माशाल्लाह बहुत अच्छा साउंड है इसका। ये हॉर्न है इसका, और ये हॉर्न सिस्टम है इसका। देखें आप साउंड चेक करें, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है। ठीक हो गया नाजरीन, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह जैसे मेरे पास कोई भी वेस्पा नया आएगा मैं आपको वीडियो शेयर करता रहूँगा, ठीक है। और अब हम इसका आपको टेस्ट करके दिखाएंगे, चला के दिखाएंगे। बहुत अच्छा माशाल्लाह चलता है ये वेस्पा। जी नाजरीन, ये हम आपको इसका टेस्ट करके दिखाएंगे, माशाल्लाह बहुत अच्छा चलता है ये वेस्पा। ये हो गया इस गाड़ी का टेस्ट, माशाल्लाह बहुत अच्छी चल रही है ये गाड़ी। ये नाज़रीन अपनी दुआओं में याद रखना, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं हाज़िर हूँगा। और ये वेस्पा फॉर सेल भी है, अगर किसी ने लेना हो तो वो मैं नंबर एंड पर, वीडियो के एंड पर आपको शाया कर दूँगा, और आप इस नंबर पर रब्ता भी कर सकते हैं। और हर किस्म का स्पेयर पार्ट भी हमारे से आपको मिल सकता है, ठीक है। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में एक और वेस्पा के साथ हाज़िर हूँगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।